हेलो, नमस्ते सबको। स्वागत है मेरे चैनल मेरे ब्लॉग में लाइफ विद शशि में। तो आई होप आपने सबने सब्सक्राइब कर लिया है मेरा चैनल, और बहुत बहुत धन्यवाद जिन जिन ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है, लाइक की है मेरी वीडियोज़ और देखते हैं। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो बेसिकली उन लेडीज़ के लिए है जिनको आफ्टर डिलीवरी कैल्शियम की कमी, कैल्शियम और आयरन की कमी महसूस होती है। मोस्टली 90% लोगों को, औरतों को ये जो कमी है ये महसूस होती है, और उन्हें या तो सिलेटी खाने का मन करता है या गांव की औरतों को मिट्टी खाने का मन करता है, क्योंकि जितनी कैल्शियम की कमी होती है वो मिट्टी देखने के बाद बहुत ज़्यादा मन करता है उसे खाने का। और सबसे ज़्यादा एक स्टेज आती है जिसमें बहुत सीरियस हो जाती है प्रॉब्लम, और वो टाइम होता है जब हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है उठते बैठते, यानी कि आप ऐसी स्टेज पे पहुंच गए हैं जहां पर उसको क्योर करना बहुत मुश्किल हो जाता है, राइट। तो जितने भी लोग हैं जिन्होंने कैल्शियम की गोलियां नहीं खाई होती उस टाइम पे, जब पेट में बच्चा होता है या डिलीवरी से पहले प्रेगनेंसी का जो टाइम होता है, तो डॉक्टर्स दवाइयाँ लिखते हैं। मैंने भी नहीं खाई थी, और बहुत सी औरतें नहीं खाती, इग्नोर करती हैं कि नहीं सब ठीक है, बट कुछ मन भी नहीं करता इस टाइम पे। बट ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जो हमें उस टाइम करनी चाहिए। बट कोई बात नहीं, अगर नहीं खाई हैं और आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस या आपको महसूस हो रहा है कि कैल्शियम की कमी हो गई है, तो मैं दवाइयाँ कभी प्रेफर नहीं करती हूँ। कि हालांकि मैंने भी बहुत दवाइयाँ खाई हैं, बट अभी के इस स्टेज पर पिछले 4 साल से लॉकडाउन का पीरियड शुरू हुआ था, उससे कुछ पहले से मैंने आयुर्वेद की तरफ कुछ चीज़ें करना शुरू किया कि वो लॉन्ग टर्म में असर करती हैं, पर बहुत अच्छा असर करती हैं। मतलब शायद हमेशा के लिए क्योर ही कर देती हैं आपके रोगों को। तो मैंने ट्राई किया पहले खुद पे कि चलो अगर इसमें पैसे तो लगते हैं नहीं ज़्यादा, ओके। तो मैं एक टिप्स दे रही हूँ उन लोगों के लिए। तो एक चूना होता है जो पान में लगाते हैं ना, मसाला पान वान बनाने वाले, तो वो चूना होता है, एक छोटी सी डिब्बी में आता है और एक छोटे से पैकेट में आता है, या तो 2 रुपये का होता है तो 1 रुपये का होता है। तो वो चूने का एक पैकेट आप ले आइए, मंगा लीजिए किसी से, वो काफ़ी दिन चलेगा, 1 से 2 महीने। ये मेरे को डॉक्टर ने ही रिकमेंड किया था, ये कोई मैं अपनी तरफ से नहीं बता रही हूँ। मैं डॉक्टर के पास गई थी, होम्योपैथी, उन्होंने मुझे होम्योपैथिक दवाई भी दी थी, ऑस्ट्रो कैल्शियम वगैरह, लेकिन उन्होंने कहा था कि साथ में आप गेहूं के दाने के बराबर या तो सब्जी में डाल लीजिए या दूध में डाल लीजिए, ठीक है। बस खाना इतना ही है क्योंकि वो चूना है, बट कैल्शियम की मात्रा उसमें इतनी ज़्यादा है कि आप 1 महीने भी कर लेंगी ना इसको कंटिन्यूसली, तो बहुत फ़र्क नज़र आएगा। और बहुत ज़्यादा दिन तक कंटिन्यू नहीं करना है, 1 या 2 महीने ही करना है, उतने में आपका हो जाएगा। जो सेकंड ऑप्शन रहेगा आपके सामने इसको क्योर करने के लिए, वो है तिल। सफ़ेद रंग के तिल जो होते हैं वो कच्चे चबाने हैं, 1 चम्मच या आधा चम्मच आपको ऐसा मुंह में, मतलब दूध जैसा बना लेना, उसको चबा चबा के तब सटकना, ऐसे नहीं कि तिल खा लिए। कुछ लोग तो लड्डू बनाते हैं सर्दियों में, वो भी ठीक है, बट उसकी जो तासीर है वो उतनी नहीं रह जाती भूनने के बाद जितने कच्चे तिल में कैल्शियम होता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा उसके बाद ना, अगर आपने क्योर नहीं किया इन चीज़ों को, कैल्शियम की कमी को, तो आपको सर्वाइकल पेन रहने लग जाएगा, हड्डियों में मतलब दर्द रहने लग जाएगा। और वो पेन ना ऐसा होता है कि आप किसी को दिखा नहीं पाते हो कि यहाँ मेरा दर्द हो रहा है, लेकिन वो हर वक्त महसूस होता है। क्योंकि मैंने भी एक बहुत ही सीरियस स्टेज का सर्वाइकल देखा है। एक टाइम ऐसा था कि मैं रोटियां नहीं बेल पाती थी, मैं बर्तन नहीं मांज पाती थी, क्योंकि ये दोनों कंधे की हड्डियाँ जो थी वो आपस में अड़ जाती थी, और बहुत सारे इंजेक्शन्स मुझे लगते थे। मुझे ऐसा लगने लगा था मैं बेड पर आ गई हूँ बिल्कुल, क्योंकि मैं खुद की कोई मदद नहीं कर पा रही हूँ, तो मैं कैसे कोई काम कर पाऊँगी। मुझे ऐसे लगने लगा था कि शायद अब कुछ बचा नहीं है लाइफ में। बट मैंने इसको क्योर किया। हाँ, सबसे ज़्यादा जो मैंने किया खाना पीने पे तो खैर किया ही किया, दवाइयों पे, लेकिन मैंने योगा ट्रेनर के साथ एक सीरियस टाइप की योगा करनी शुरू की, जिसे कहते हैं इंटेंस योगा, मतलब एडवांस योगा, कि सिर्फ सिंपल टीवी देख के नहीं करना है। अगर आपके पास अवेलेबल है लेडीज़, प्लीज़ अपने लिए सिर्फ 1 घंटा निकालना शुरू करिए। वो 1 घंटा आपकी लाइफ चेंज कर देगा। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटे हैं तो आप बहुत अच्छे फिगर में एक आ जाएंगे, जिसमें मतलब कि आपको खुद पे ज़्यादा कॉन्फिडेंस महसूस होगा। और अगर आप बहुत ज़्यादा पतले हैं तो आप हेल्दी महसूस करेंगे। अगर आपके बहुत ज़्यादा दर्द रहता है कहीं भी, किसी बैक पेन है, आपको शोल्डर पेन है, या आपको साइटिका है, तो इन सब में भी बहुत ज़्यादा मदद हो जाएगी आपकी, केवल 1 घंटा। और मेरे ख्याल से दिल्ली में जो योगा की फ़ीस है वो 1000 या 1200 रुपये पर महीना होता है, तो बहुत ज़्यादा नहीं है 1000 रुपये अपने लिए खर्च करने। दवाइयों से अच्छा है आप अपने पहले सीख लीजिए, ज़्यादा नहीं, 1 महीना 1.5 महीना ही सीख लीजिए, और कंटिन्यू कर सकें तो अपने घर पे योगा को प्लीज़ अपनी
मतलब एक रूटीन में शामिल कर लीजिए अपने लिए। 15 मिनट, आधा घंटा नहीं तो 20 मिनट प्लीज़ निकालिए और ये सब स्टार्ट करके देखिए, आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी मतलब ठीक हो जाएंगी। क्योंकि दवाइयों से ना क्या होता है कि एक लिमिट तक आपको महसूस होगा कि दवाइयों से असर हो रहा है, लेकिन एक लिमिट के बाद वो दवाइयाँ असर करना बंद कर देती हैं, वापस से पेन शुरू हो जाता है। और सर्वाइकल तो कभी जाता ही नहीं है, वो उसको 90% तक आप कम कर सकते हो। कैसे कि अपना ध्यान रख के, योगा करके, सही पोस्चर में बैठ के, अगर बैठने का काम है या लेटने का, तो मतलब सही पोस्चर में हमें बैठना होता है। तो ये सारी चीज़ें आप अगर स्टार्ट कर देंगी तो आपके शरीर में जितने भी रोग हैं 90% तक वो कम हो जाएंगे। और फिर बाकी तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो सबके साथ रहती ही है। और ख़ास तौर से आजकल जिस तरह की डिलीवरी हो रही है, ऑपरेशन से बच्चे हो रहे हैं या कुछ भी है, तो उनको बहुत ज़्यादा रेस्ट मिलता नहीं है, तो उस वजह से भी बीमारियां बहुत हैं आजकल की लेडीज़ में। तो मैं बस ये मैंने अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट किया है और मुझे ये डॉक्टर ने रिकमेंड किया है। ऐसा नहीं कि मैं अपनी तरफ से कुछ भी बता रही हूँ। तो आप एक बार करके देखिए, क्योंकि इसमें ना तो पैसे लग रहे हैं ना ही कोई नुकसान है। बस ये याद रखना है, क्वांटिटी बस इतनी ही रखनी है, गेहूँ के दाने के बराबर। ओके, तो अपना ध्यान रखें सबसे ज़्यादा अपने ऊपर, अपने बच्चों का भी ध्यान रखें, अपने घर का भी, लेकिन सबसे ज़्यादा लेडीज़ को अपना ध्यान रखने की ज़रूरत है। क्योंकि आपका स्वास्थ्य ही आपके काम आएगा, आपका हेल्थ ही आपके काम आएगा। कभी भी कोई और चीज़, पैसे और ये सब बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं लाइफ में, लेकिन सबसे पहले अगर मुझे लगता है कि वो होता है अपना स्वास्थ्य। क्योंकि जब हम बेड रेस्ट पर आ जाते हैं ना, तो उसके बाद ऐसा लगता है दुनिया ख़त्म है। क्योंकि एक धुरी जो है वो घर की महिलाएं होती हैं, अगर वही बेड पर आ जाती हैं तो फिर कोई संभालने वाला सिंगल फैमिलीज़ में नहीं होता। तो इसलिए प्लीज़ अपना ध्यान रखें, अपने घर वालों का भी ध्यान रखें और अपने लिए प्लीज़ टाइम निकालें। और जब आप ये सब करना शुरू कर देंगी तो हो सकता है कि आप बाहर भी निकलना शुरू कर दें। क्योंकि जब आदमी सर्वाइकल पेन में रहता है तो उसके लिए घर के ही काम निपटाना इतना भारी लगने लगता है कि वो सोच भी नहीं पाता है। मैं भी नहीं सोच पाती थी आज से 4 साल पहले, बट अभी मैं घर के सारे काम बिना किसी हेल्प के, इतने बड़े घर की साफ़ सफाई, घर के लंच से लेके कपड़े धोने से, मतलब सारा ही काम, ऑल टोटल काम करके मैं 10 बजे ऑफिस के लिए निकलती हूँ। और 6 बजे पूरे दिन यहाँ पे काम करने के बाद मैं शाम का भी पूरा काम करती हूँ। तो बिस्तर जो मिलता है वो सीधे 10 बजे मिलता है। और पहले एक टाइम पे ऐसा हो गया था कि मैं दिन के भी शायद 8 घंटे बिस्तर पे बिताती थी। वो एक ऐसी स्टेज थी जब मुझे लगता था कि नहीं, अब नहीं हो पाऊँगी मैं ठीक। बट मैंने अपनी कभी जो कोशिशें हैं वो कभी छोड़ी नहीं, और उसी का एक निचोड़ मैं आपको एक तरह से दे रही हूँ कि मतलब जो मैंने सीखा है, जो मैंने अपने ऊपर अप्लाई किया, और आज मैं बिल्कुल फ़िट हूँ, हर तरह से फ़िट हूँ, ना सिर्फ फिज़िकली बल्कि मेंटली भी फ़िट हूँ। हाँ, कभी कभी बहुत ज़्यादा सर्वाइकल पेन हो जाता है तो मैं योगा ही करती हूँ, और उसके बाद कभी कभी होम्योपैथी दवाइयाँ काम करती हैं मेरे को, तो वो मैं प्रेफर करती हूँ। बाकी तो और ऐसी कोई चीज़ नहीं है मेरी ज़िंदगी में जिसको मैं कर रही हूँ। हाँ, योगा ऐसी चीज़ है जिसको मैं डेली करती हूँ। तो आप प्लीज़ करिए और अपने लिए समय निकालिए, अपना ध्यान रखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।